बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन वाइट कढ़ाई, जिसके लिए मुझे चाहिए चिकन, जिसको मैंने वॉश कर लिया, काली मिर्च, सफ़ेद ज़ीरा, इन दोनों को मैंने पीस लिया मोटा मोटा। प्याज मैंने ली 2 से 3 अदद, इसको मैंने ग्राइंड कर लिया। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट को भी मैंने ग्राइंड कर लिया। हरा धनिया, मोटी हरी सब्ज़ मिर्च, और इसके लिए मुझे चाहिए दही। ये तकरीबन पाव दही है, ये मैं इसमें डालूँगी क्योंकि इस रेसिपी में टमाटर नहीं डलते, तो दही से ही हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑयल में मैंने ग्राइंड किए हुए प्याज डाल दिए। डालने के बाद इसको मैंने फ्राई करना है, ब्राउन नहीं करना, हल्का सा फ्राई करना है। जब प्याज मेरी फ्राई हो जाए तो इसमें डालूँगी मैं लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट। ये तीनों चीज़ें डालने के बाद इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह फ्राई करना है प्याज में। ये हल्की हल्की फ्राई होना शुरू हो गई है। फिर इसमें मैं डालूँगी चिकन। आप देख रहे हैं, इन चीज़ों को मैंने ब्राउन नहीं किया, जस्ट मैंने फ्राई किया है इसको तेल में, ब्राउन नहीं करना। चिकन मैंने डाल दिया। जब चिकन का पानी खुश्क हो गया अच्छी तरह, इसमें मैंने इसकी रंगत को निखारने के लिए मोटी हरी सब्ज़ मिर्च डाल दी, एक काट के, और काली मिर्च और सफ़ेद ज़ीरा, जिसको मैंने कुटा हुआ था, वो भी इसके साथ ही मैंने डाल दिया। डालने के बाद इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह भूनना है। चिकन हल्की हल्की फ्राई होना शुरू हो गई है। जब चिकन हल्की हल्की फ्राई होना शुरू हो तो इसमें पाव दही डाल देना है। पाव दही डालने के बाद इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स करना है, ताकि दही भी अच्छी तरह इसमें भून जाए और अपना टेस्ट छोड़ दे। चिकन जल्दी गल जाता है, तो ये फ्राई में ही खूब अच्छी तरह गल जाएगा। आप देखें, दही बिल्कुल गायब हो गई है, दही बिल्कुल खुश्क हो गई है, मसाले में रच बस गई है। इसमें फिर मैंने ऐड किया हरा धनिया। माशाल्लाह से कितनी हसीन लुक आ रही है चिकन वाइट कढ़ाई की। ये देखें, ये खूब अच्छी तरह तेल में मैंने इसको भून लिया है। आप देख रहे होंगे तेल भी अलग हो गया है और मसाले ने तेल छोड़ दिया है, और जो चिकन है वो भी हल्की हल्की सी ब्राउन हो रही है। अच्छी तरह मिक्स करना है, भूनना है, पकाना है इसको।
एक आलू पड़ा था, वो भी मैंने डाल दिया। घर में अक्सर छोटे बच्चे होते हैं जो चिकन लाइक नहीं करते, चिकन खाते हुए मुँह बनाते हैं, तो एक आलू भी ऐड कर दिया। ये हमारा चिकन वाइट राइस बिल्कुल रेडी है। ये देखिए माशाल्लाह।